अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम हारिस खान है और आज मैं मौजूद हूँ लाहौर सिटी फ़ेज़ 2 के बी ब्लॉक के अंदर। और आज हम आपको स्ट्रीट टूर करवाएंगे बी ब्लॉक का और लेटेस्ट कंस्ट्रक्शन के वाले से अपडेट देंगे। सबसे पहले बी ब्लॉक का रेट के वाले से मैं आपको बताता चलूँ। बी ब्लॉक में 5 मरले का जो रेट है वो 50 लाख रुपए से लेके और 60 लाख रुपए तक आपको 5 मरले का प्लॉट यहाँ पे मिलता है और बिल्कुल लेवल के प्लॉट हैं। और कंस्ट्रक्शन के वाले से आपको बताते चलो, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन जो है बहुत तेज़ी से हो रही है और बहुत से घर यहाँ पे बन चुके हैं, फैमिलीज़ यहाँ पे रह रही हैं। एक फुली डेवलप जो है वो ब्लॉक है। और इसके अलावा यहाँ पे सिक्योरिटी जो है वो आपको 24 घंटे आपको सिक्योरिटी मिलती है। बहुत ही अच्छी सिक्योरिटी जो है यहाँ पे, बाउंड्री वाल चारों तरफ से है पूरे न्यू लाहौर सिटी में। और इसके अलावा लाइट जो है वो आपको 24 घंटे यहाँ पे आपको बिजली मिलती है। अंडरग्राउंड वायरिंग है, रोड जो है वो कारपेट है, 40 फुट के रोड है, अंदर के स्ट्रीट जो है वो 40 फुट की है और मेन 150 फुट रोड है। तो एक बहुत ही अच्छी सोसाइटी और बहुत ही अच्छा इन्होंने डेवलप की है। डेवलपमेंट के हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट है इनकी। और रेट अभी बड़ा कम है। अगर रेट हम कंपैरिजन करें बाकी सोसाइटीज़ के साथ कनाल रोड पे, तो अभी आपको 5 मरले का प्लॉट बाकी सोसाइटियों में 1 करोड़ से नीचे नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको अभी 50% जो है वो ऐसे समझने की डिस्काउंट है। 50 लाख रुपए तक आपको 5 मरले का प्लॉट बी ब्लॉक के अंदर मिल जाता है। और रिंग रोड का जो इंटरचेंज है वो भी हाफ किलोमीटर के डिस्टेंस पे है, जिससे आपका जो लाहौर का सफ़र है वो बिल्कुल इजी हो जाएगा। आप लाहौर के किसी भी एरिया में जाते हैं तो सिर्फ थोड़ा सा आपका सफ़र आ जाएगा। बाकी फर्दर डिटेल के लिए दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।